أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اور انہوں نے اسی وقت تفرقہ ڈالا تھا جب ان کے پاس علم آ چکا تھا اور وہ تفرقہ بھی باہمی سرکشی کی وجہ سے تھا اور اگر آپ کے رب کی طرف سے نزول عذاب کی ایک میعاد مقرر نہ ہو چکی ہوتی تو ان کے درمیان فیصلہ ہو چکا ہوتا اور بے شک جن لوگوں کو ان کے بعد کتاب دی گئی وہ بھی اس کے متعلق الجھن میں ڈالنے والے شک میں ہیں بس اسی قرآن کی طرف آپ دعوت دیں اور جس طرح آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ اسی پر مستقیم یعنی برقرار رہیں اور ان کی خواہشوں کی پیروی نہ کریں اور آپ کہیے میں ان تمام چیزوں پر ایمان لایا جو اللہ نے کتاب میں نازل کی ہیں اور مجھے تمہارے درمیان عدل کرنے کا حکم دیا گیا ہے اللہ ہمارا رب ہے اور تمہارا رب ہے ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی ذاتی جھگڑا نہیں ہے اللہ ہم سب کو جمع فرمائے گا اور اسی کی طرف سب کو لوٹنا ہے اور جو لوگ اللہ کی دعوت کے مقبول ہونے کے باوجود اس میں جھگڑا کرتے ہیں ان کی کٹ حجتی ان کے رب کے نزدیک باطل ہے اور ان پر غضب ہے اور سخت عذاب ہے صدق اللہ مولانا العظیم اللہ کے فضل سے تلاوت کردہ آیات بینات میں تقریباً 10 سے 11 چیزیں ہم نے جاننے کی کوشش کرنی ہے پہلی آیت شریفہ کے اندر یہودیوں کا اپنی کتاب کے اندر رد و بدل کرنا اپنی مرضی کے مطابق احکام کو تبدیل کر لینا اس کو بیان کیا گیا قدیم عنوان ہے رب کائنات نے قرآن حکیم میں اس بات کو کئی بار ارشاد فرمایا ہے خاص کر کے رسول پاک علیہ السلام کی ذاتی اقدس کے حوالے سے جو عنوانات ہوتے تھے بہت کوشش کرتے تھے کہ ان عنوانات کو تبدیل کر کر کے حتی الامکان کوشش کی جائے اور بیان کیا جائے تاکہ لوگ رسول پاک علیہ السلام کی شخصیت اعلی والا شان کو پہچان نہ سکیں لیکن جو گفتگو میں نے روک کر آپ کے لیے بیان کرنی ہے وہ یہ ہے ان کے اس قرآن پاک اپنی کتابوں کے اندر تغیر اور تبدل کرنے کے جرم اور اس روش کو اللہ تعالیٰ نے یوں کہتے ہوئے ارشاد فرما دیا ہے تو ویسے قابل سزا جرم لیکن ہم فی الحال ان کو سزا دے نہیں رہے لولا کلمۃ سبقت من ربک آپ کے رب کی طرف سے اگر کوئی بات کوئی کلمہ کوئی وعدہ مقرر ہو نہ چکا ہوتا کسی مخصوص وقت تک لقضی بینہم تو ان کے لیے فیصلہ کر دیا جاتا اس مجلس کے اندر وہ قاری قرآن جو گھروں کے اندر بھی قرآن پاک ترجمے کے ساتھ پڑھتے رہتے ہیں ان کی بس ایک خاص بات کی طرف توجہ کروانا چاہتا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ ہم آگے بڑھ جائیں گے رات جمعرات کی جو نشست تھی اس کے اندر بھی قرآن پاک کا ایک مخصوص عنوان اس کا حوالہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا تھا وجوہ القرآن ایک ایک لفظ قرآن پاک میں 10 بار 20 بار 15 بار آیا ہے تو کیا ہر جگہ ایک ہی طرح کا مضمون اور مفہوم اور معنی سمجھا جائے گا یا کہ فرق ہوتا ہے یہ بات جاننا بہت ضروری ہوتا ہے تو جیسے ایک ایک لفظ قرآن پاک میں کئی کئی مقامات پر آیا ہوا ہے ایسے ہی ایک ایک مضمون بھی قرآن پاک میں کئی بار آیا ہوا ہے نماز کا مضمون کئی بار آیا ہوا ہے
मौत का मज़मून कई बार आया हुआ है, तकरीबन बहुत सारे मज़ामीन हैं जो कई कई बार आए हुए हैं, उनमें से एक मज़मून अल्लाह की तरफ से ढील देने का भी है। अल्लाह ताला ने ढील दी हुई है, काफिरों को भी दी हुई है ढील, यहूदियों को भी ढील दी हुई है, ईसाइयों को भी ढील दी हुई है, मुसलमानों को भी ढील मिलती है। अब इस मकसद के लिए जो जुमला अक्सर कुरान पाक में आप पढ़ेंगे तो इस तरह का होता है, या कलिमात करीब करीब का माना दे रहे होते हैं, किस तरह का, अगर अल्लाह की तरफ से एक मुकर्रा वक़्त मुकर्र ना हो चुका होता तो उनका काम तमाम हो जाता। यह जो जुमला है यह कई बार आया हुआ है, इस मज़मून का जुमला, अल्फाज में कोई ऊँच नीच हुई होगी लेकिन यह मज़मून और यह उनवान कई बार कुरान हकीम में आप पढ़ोगे। अगर अल्लाह की तरफ से फैसला ना हो चुका होता, अल्लाह ताला मोहलत देता है, और अल्लाह ताला की तरफ से एक कलिमा यानी वादा ना हो चुका होता तो अल्लाह ताला फिर इनका काम तमाम कर चुका होता। ये जो जुमला है इसके चार तरह के मानी कुरान हकीम में फैले होते हैं, वो चारों तरह के मानी आपके सामने कहना चाहता हूँ। इसका चारों तरह के मज़मून जुमला, जहाँ भी इस तरह की आयत है तो एक ही माना करना ये ठीक नहीं होगा, तर्जमा वही होता है लेकिन उस तर्जमे के पीछे जो बात चल रही होती है वो चार तरह की होती है, ये मैं आपकी खिदमत में बयान करना चाहता हूँ। अगर इस आयत का या इस उनवान का रुख खिताब यहूदियों की तरफ और ईसाइयों की तरफ हो तो इसमें दो तरह के मानी तो फाइनल होते हैं। एक माना यह होता है, अगर अल्लाह की तरफ से एक मखसूस वक़्त तक कोई बात और वादा हो ना चुका होता तो इनका काम तमाम हो जाता, तो मखसूस वक़्त कौन सा मुराद होता है यहूदियों और काफिरों के हक़ में? जवाब यह है कि जिहाद, ज़रा जिहाद शुरू हो लेने दो फिर इनको देखो अल्लाह ताला कैसे सज़ा देता है। एक इसका मज़मून जुमला और एक इसका मफहूम ये होता है, जिहाद, जिहाद आने पर, यह बदर के अंदर ये जो बार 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 वादे किए जा रहे थे अजाब आ जाएगा, अजाब आ जाएगा और आ भी नहीं रहा था, तो अल्लाह ताला बार बार यही फरमा रहा था एक वक्त मुकर्रर है, एक वक्त मुकर्रर है, फिर बदर वक़्त आ गया तफसीर के एक पहलू के मुताबिक, फिर ओहद का वक़्त आ गया, फिर खंदक का वक़्त आ गया, तो ये मुख्तलिफ जो जिहाद हुए तो ये एक वक्त मुकर्रर होता है इनके लिए, तो फिर अल्लाह पाक उस वक़्त जिहाद की सूरत में मुसलमानों को फतह देता है और इन काफिरों को अजाब में मुब्तला कर देता है, ये एक मज़मून जुमला होता है। दूसरा मज़मून जुमला ये भी होता है, सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम से पहले पहले जो अम्बिया गुजरे हैं उनके यहाँ ये बात भी और ये माना भी होता होता है कि अगर अल्लाह के यहाँ इनका एक वक्त मुकर्रर ना हो चुका होता तो अल्लाह इनको फारिग कर देता, उस वक़्त से मुराद जिहाद नहीं बल्कि वो जो अजाब आते होते थे, तो वो जो अजाब का एक वक्त अल्लाह ने मुतय्यन कर दिया होता था उस वक़्त के आने तक उनको मोहलत है, उसके बाद फिर इनकी मोहलत ख़त्म हो जाएगी। अब बात तो एक ही तरह की चल रही होती है, अगर अल्लाह के यहाँ ये बात ना होती तो इनका काम हो जाना था, अगर अल्लाह की तरफ से इनकी मोहलत का एक वक्त तय ना होता तो फिर काम इनका हो जाना था। वो मोहलत का वक़्त कभी वो अजाब आने तक मोहलत का वक़्त होता है, उस मोहलत के वक़्त से कभी मुराद ये होती है कि जिहाद शुरू होने तक ज़रा इनकी मोहलत है, फिर जब जिहाद शुरू हो गया तो फिर अल्लाह कईयों का काम तमाम कर देगा, कि यहूदियों के लिए, ईसाइयों के लिए, काफिरों के लिए। इन ऐसे जुमलों का ये दो तरह के मज़मून और ये दो तरह के मफाहीम मैंने आपके लिए बयान किया। और अगर इन तरह की आयात का रुख खिताब ईमान वालों के लिए हो तो फिर माना क्या होता है, हम भी तो गुनाह करते हैं लेकिन अल्लाह ताला ने कभी हमें हमारे गुनाहों पर पकड़ा है? हालांकि फरमाया है कि अगर इनकी गलतियों पर फौरन पकड़ना शुरू कर दूं तो फिर तो ये तो बचते ही ना, तो लेकिन अल्लाह ने हमें भी मोहलत दी हुई है, तो हमारे हक में जो ये है कि अगर अल्लाह का वो वक्त ना होता तो अल्लाह इनको फारिग कर देता, वो वक्त से कौन सा वक्त मुराद होता है ईमान वालों के हक में? या तो मौत का वक्त मुराद होता है, बस मौत आ जाए तो फिर उसके बाद हिसाब ही चलने हैं, तो मौत के वक्त तक इनको मोहलत है और ये अल्लाह की बहुत बड़ी इनायत है ईमान वालों के लिए, मौत के वक्त तक जो है इनको मोहलत दी जाती है। कल भी किसी साहब का फ़ोन आया, कोई वाक्य पेश आया होगा कहीं कि जी अगर कोई शख्स मरने लगे और मरते वक्त अगर वो कलमा पढ़ लेगा मुसलमान होता हूँ तो उसका ईमान कबूल किया जाएगा या कि कबूल नहीं किया जाएगा? मैंने कहा कबूल किया ही जाएगा। मौत के वक्त भी फिर कैटेगरीज होती हैं कब फिर ईमान कबूल नहीं होता, लेकिन वो जो कंडीशन बता रहा था तो मौत के वक्त भी कलमा जो है ईमान का कबूल कर लिया जाएगा। तो लिहाजा इस आयत का रुख खिताब ईमान वालों की तरफ हो तो या इससे मुराद फिर मौत का वक्त होता है और या फिर इससे मुराद फिर क़्यामत का वक्त होता है, क़्यामत तक मोहलत है, यानी है तो मोहलत तो मौत के वक्त तक लेकिन वो जो हिसाब किताब हो जाना है ना वो फिर क़्यामत वाले दिन तक हम तुम्हारे लिए मुअख्खर कर देते हैं। आज मैंने इस आयत के हवाले से और इस मज़मून जुमला के हवाले से ये चार मुख्तलिफ जहतें आपके सामने बयान करनी थी। उसके बाद जो अगली आयत मैंने आपके लिए पढ़ी है उसमें 10-11 बातें हैं, उन 10-11 बातों में से हम तकरीबन आज की नशिस्त में पढ़ सारी लेंगे लेकिन चंद एक बार रुककर हमें कलाम करना है, कुछ बातें ज़रा दोहरानी हैं, कुछ ज़रा दस्तक ताज़ा करनी है, कुछ पिछले मजामीन अपने जहन में लेकर आने हैं। आइए देखते हैं, मैं उंगलियों पर गिनकर
आपके लिए वो 10 मज़मून अलग अलग करना चाहता हूँ। रब्बे कायनात ने फरमाया कि चूँकि इन यहूदियों ने और इन ईसाइयों ने तो अपनी अपनी किताबों में अपने अपने अदयान के अंदर इन्होंने तो कर ली हुई है तब्दीली और तगय्युर, इख्तिलाफ़ डाल दिया हुआ है, कोई कुछ कहता है कोई कुछ कहता है, तो इनके इख्तिलाफ़ के अहवाल में महबूब आप क्या करें, फद फलीदा लिखा फद ओ, इसी लिए तो चूँकि इन्होंने इख्तिलाफ़ डाल लिया हुआ है, फद ओ आप इनको किताबुल्लाह की दावत दें, आप इनको कुरान हकीम की दावत दें। पहला उनवान हो गया वस्तकीम का मैं उमरता, तो अगर ये आपकी मुखालफत करें आप इस्तिकामत दिखाएं, जैसे कि अल्लाह पाक ने आपको हुक्म दिया है सब्र और इस्तिकामत के साथ अपनी अपनी दावत का काम करते रहें। दो उनवान हुए वला तत्तबी अहवाअहुम, इनकी ख्वाहिश पर नहीं चलना है, ये कुछ भी चाहें, ये ख्वाहिशात करते होते थे, इनके पास ख्वाहिशात कुरान हकीम ने बयान भी की हैं, मसलन वद्दू लौ तुदहिनू फयुदहिनून, ये तो चाहते हैं कुछ आप नरम हो जाएं कुछ हम नरम हो जाएं, मिल मिलाकर के चलते हैं, लेकिन जैसे पानी और आग का मिजाज है ये कहाँ मिल मिलाकर चलने की कहानी इनमें समझी जा सकती है, ये मिल मिलाकर तो नहीं चला जा सकता है। ऐसे ही इस्लाम और कुफर का मिजाज ऐसा है, इस्लाम कुफर के साथ मिलकर चले, यानी कुछ कुफर मान ले, कुफर में तो गुंजाइश बहुत सारी होती है, जो ऊट पटांग सारा कुछ उसके अंदर पहले से माना जा रहा होता है तो सही बात मानना उनके लिए क्या मुश्किल है, कुफर में बहुत सारी गुंजाइश होती है, लेकिन इस्लाम में और ईमान में कोई गुंजाइश नहीं होती है। तो वो चाहते थे कि कुछ आप हमारी बातें मान लें, कोई कंप्रोमाइज़ कर देते हैं, कुछ मान लें कुछ मनवा लें, साल में एक आध बार आप हमारे इबादत खानों में आ जाएँ तो हम भी आपके पास आ जाया करेंगे, वद्दू लौ तुदहिनू फयुदहिनू, लेकिन इस्लाम जो है वो दो टोक होता है, ईमान दो टोक होता है, अकीदा दो टोक होता है, मोहब्बत भी दो टोक होती है, इश्क भी दो टोक होता है, वफा भी दो टोक होती है, मोहब्बत का बंधन भी दो टोक होता है, गुलामी का तुरादा भी ये दो टोक होता है, इसमें दोगली पॉलिसी होती ही नहीं है। और जो दोगली पॉलिसी करने वाले होते हैं आपको पता है कि मदीना की ज़ुबान में और कुरान पाक जब मदीना होता तो उस माहौल में उनको मुनाफिकीन के साथ ताबीर किया जाता था, या ईमान में दुई ये होती ही किधर है, बस ये ईमान जो है बस वही है, इसके साथ किसी और शय को जोड़ा ही नहीं जा सकता। तो फरमाया कि वला तत्तबी अहवाअहुम, अब इनकी ख्वाहिशों पर ना चलें, वकुल आमंतु बिमा अनज़लल्लाहु मिन किताब, अगला हुक्म ये है कि आप इनको फरमा दें कि मैं ईमान लाया हूँ उन तमाम बातों पर जो अल्लाह ने किताब में नाजिल फरमाई हैं। अगला हुक्म ये है व उमिर तू, और मुझे इस बात का भी हुक्म दिया गया है, ले आदिला बैनकुम, मैं अदल करूँ तुम्हारे दरमियान, अल्लाह रब्बुना व रब्बुकुम, और मुझे इस बात का भी हुक्म दिया गया है, मैं तुम्हें बता दूँ कि अल्लाह हमारा भी रब है और तुम्हारा भी रब है, और मैं तुम्हें यह भी बता दूँ लना आमालुना व लकुम आमालुकुम, हमारे आमाल हमारे लिए हैं और तुम्हारे आमाल तुम्हारे लिए हैं, ला हुज्जत बैनना व बैनकुम, और आपके लिए मैं ये बात भी बयान करना चाहता हूँ कि हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई ज़ाती झगड़ा नहीं है, अल्लाह यजमाउ बैनना, और यह भी बता दूँ कि अल्लाह हम सब को जमा करने वाला है, व इलैहिल मसीर, और हम सब को अल्लाह की तरफ लौट जाना है। ये बहुत सारे अहकाम हैं जो इस आयत के अंदर बयान हुए, चंद एक बार रुक कर मैं आपकी तवज्जो को हज़रा याद दहानियाँ कराना चाहता हूँ, आपकी याददाश्त में गुज़श्ता उनवानात लेकर आना चाहता हूँ। तो रब्बे कायनात ने इरशाद में कहा फ़ालिदा रेखा फ़ादरो, आप महबूब इन्हें किताबुल्लाह की दावत दीजिए, आप इन्हें अल्लाह के दीन की दावत दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों, ये उनवान कुरान हकीम में कई बार आया हुआ है कि दावत का जो निसाब है हमारे लिए भी और आप लोगों के लिए भी, अम्बिया के लिए भी, वो किताबुल्लाह होती है, वो वही का जो इल्म है वो दावत का निसाब होता है। उसके अंदर बाज़ात उस वही के अंदर अगर सैकड़ों हज़ारों अहकाम बयान किए गए तो उनमें से एक हुक्म सिर्फ ये है जिसको हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने भी इरशाद किया, कभी कभी टच कर लिया करो, और कुरान हकीम ने भी उसको बयान किया, कभी कभी टच कर लिया करो। कुरान पाक में उस उनवान को कभी कभी ही टच किया गया है, और वह उनवान क्या है, गुज़श्ता अकवाम के किस्से कहानियाँ, या किस्से कहानियों पर मुश्तमिल जो तकरीर हैं, किस्से कहानियों पर मुश्तमिल जो लेक्चर्स हैं, किस्से कहानियों पर मुश्तमिल, और हमेशा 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 या किस्से और कहानियों का सहारा लेना, मैं कहता हूँ कि यह निसाब से हट कर बात है। या किस्से और कहानियाँ अच्छी हों कहना बुरा नहीं है, गुनाह नहीं है, लेकिन निसाब को छोड़ दिया गया है। क्या 6666 से करीब आयात बैनात ये सारी किस्सों और कहानियों से भरी हुई हैं? जनाब मूसा की बात तो कहीं कहीं आती है, जनाब ईसा की बात तो कहीं कहीं आती है, कौम हूद की बात तो कहीं कहीं आती है, लेकिन मैं आपकी तवज्जो को इस बात की तरफ मबजूल कराना चाहता हूँ कि तमाम ऐसी जगहों पर ज़ौक़ शौक़ से हाजिर दिया करें जहाँ किताबुल्लाह की आवाज़ उठाई जाए, जहाँ सुन्नत रसूलुल्लाह की
आवाज़ उठाई जाए। अपने माहौल में तब्दीली महसूस कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग अब वो शेरों से अपना हाथ खींच रहे हैं, बहुत सारे लोग अब मैं महसूस करता हूँ कि वाकियाती उनवाना से अपना हाथ खींच रहे हैं। वो कहते हैं टू द पॉइंट किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह क्या कहती हैं। मैं आपको फिर इसी बात की दावत आज दोहरा रहा हूँ। रब कायनात ने यहाँ तो यूँ कहा फदउ इन्हें किताबुल्लाह की तरफ बुलाएं, लेकिन क्या छठे सिफारे की आयत आपको भूल गई? बल्लिग मा उनज़िला, महबूब आप वही बयान करें जो अल्लाह ने नाजिल फरमाया हुआ है। आप लोगों से क्या कहा वत्तबिउ मा उनज़िला, तुम भी उसी बात को फॉलो करो जो अल्लाह पाक ने तुम पर सरकार द्वारा इस्लाम पर नाजिल किया हुआ है। तो हमारा मेहराब वालों का निसाब तबलीग मा उनज़िला है जो अल्लाह ने नाजिल किया है, और आप लोगों को भी मा उनज़िला की तरफ दावत देने की बात रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाई है। बाकी ये शेर शेर हराम और गलत ना होने के बावजूद ये निसाब नहीं है, हल्का ज़ोक टच हो जाता है लेकिन यह निसाब नहीं है। और ऐसे ही मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये वाकयात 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 बहुत सारे वाकयात कहीं ना कहीं दूर दराज के क़ुरब जवार के गलत नहीं है, हराम नहीं है, लेकिन हमेशा इसी पर जम जाना समझ जाओ कि कहीं आपसे भी सुनने में ख़ता हो गई है और कहीं कहने वाले से भी ख़ता हो गई है। असल निसाब जो है वह रब्बे कायनात ने मा उनज़िल कहकर इरशाद फरमाया है। एक बात मैंने आपके लिए ये कहना चाहिए, और दूसरी क्या है वस्तकीम का मा उमिरता, जब आप किताबुल्लाह की बात करेंगे महबूब, जब आप अल्लाह के दीन की बात करेंगे, और इससे हटकर मैं आप लोगों से भी कहना ही चाहूँगा तो मुश्किलात तो फिर आएंगी। कौन सा सही रास्ता है जिसमें कोई मुश्किल नहीं होती? कोई एक भी नहीं। कौन सा हक रास्ता है जिसमें मुश्किल नहीं? कोई एक भी नहीं। कोई एक रास्ता भी नहीं है, खैर का रास्ता है लेकिन उसमें मुश्किल नहीं है, फजल का रास्ता है लेकिन उसमें मुश्किल नहीं है। मैं आपके सामने सबसे बड़े दुश्मन की जो अल्फाज हैं पढ़ देता हूँ। कुरान पाक में उसके इस उनवान को बयान किया गया, उसने कहा लातियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। मैं इनके सामने से आकर हमला कर दूंगा, मैं इनके पीछे से आकर हमला कर दूंगा, मैं इनके दाएं से आकर हमला कर दूंगा, मैं इनके बाएं से आकर हमला कर दूंगा। और ये तो फिर चार जहते हुई। उसने एक और मुकाम पर बहुत बड़ी फड़ भी मार दी थी, उसने ये कहा था लअक़ुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, जो भी तेरी तरफ आने वाला रास्ता होगा मैं वहाँ बैठूंगा। लअक़ुदन्न, बल्कि सिर्फ ये नहीं कहा था बैठूंगा, कहा था ज़रूर बैठूंगा। लअक़ुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम। तो लिहाजा खैर के रास्ते का इबलाग करो, मुश्किलात से भरा हुआ उनवान है। खैर के रास्ते पर अमल करो, मुश्किलात से भरा हुआ उनवान है। कहीं ना कहीं मुश्किल का सामना तुम्हें ज़रूर करना पड़ेगा। जो हो ही नहीं सकता कि रोटी पक जाए लेकिन बगैर आग के, जैसे आग का सेक चढ़ेगा तो रोटियां पकती हैं, ऐसे ईमान वालों का ईमान ये मैं कहता हूँ महक रखता है लेकिन उस वक्त जब कि इसके मुश्किलात की भट्टियों से गुजार लिया जाता है। तो रब कायनात ने उस हवाले से कहा फस्तकीम कमा उमिरता, महबूब जैसे हुक्म दिया गया बस बात वही है, उसी पर जम जाइए और इस्तिकामत इख्तियार कीजिए। और इस्तिकामत पर मैं कुछ अरसा पहले सरकारे दो आलम अलैहिस्सलाम की खूबसूरत बातें आपकी खिदमत में बयान कर चुका हूँ। आज सिर्फ इतना जान लें कि इस्तिकामत होता क्या है। नमाज पढ़ना जी नहीं, हमेशा नमाज पढ़ना। आज मैंने बड़े सादे अल्फाज इस्तेमाल किए। इस्तेकामत क्या है? इस्तेकामत क्या सच बोलना इस्तेकामत है? जी नहीं, हमेशा सच बोलना ये इस्तेकामत है। अच्छा इस्तेकामत क्या है? वादा पूरा करना जी नहीं, हमेशा वादा पूरा करना ये इस्तेकामत है। इस्तेकामत क्या है? बंदगी करना जी नहीं, हमेशा बंदगी करना ये इस्तेकामत है। मेरा ख्याल है उनवान आज तो बहुत ही खुल गया। ये ऐसे सादे से अल्फाज अल्लाह ने मुझे ज़ुबान भी अता कर दिए कि कोई भी इताअत हमेशा करना यह इस्तेकामत होती है। अब चूँकि अल्लाह ताला अपने बंदों की फितरत जानता है, अल्लाह ताला रसूल पाक अलैहिस्सलाम अपने उम्मतियों की फितरत को जानते हैं, रब्बे कायनात ने फितरत बनाई है, और अल्लाह ताला इस बात को जानता था कि ये हमेशा इस्लाम के रास्ते पर कायम दायम रहें, कभी इनसे गलती ना हो, कभी इनसे कोताही ना हो। अल्लाह को खूब पता है कि ऐसा तो मैंने सिर्फ नबियों को बनाया है, ऐसा तो मैंने सिर्फ नबियों को बनाया है, उम्मतियों को तो ऐसा नहीं बनाया। इनसे कोई ना कोई गलती, कोई ना कोई कोताही कहीं ना कहीं हो जाती है, इसलिए इसका ऐलान रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने यूँ फरमाया। रब्बे कायनात ने इस उनवान का हल यूँ बताया क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तकीमू वलन तुख्सू, इस्तकामत पर रहो यानी हमेशा अल्लाह की बंदगी में रहो, हमेशा इताअत में रहो, अगर जो तुमसे ऐसा वैसे हो नहीं सकेगा। ये हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमा दिया, और इस बात को चूँकि रब्बे कायनात जानता है लेकिन मौला कायनात ने क्या इरशाद फरमाया फत्तकुल्लाह मस्ततअतुम, जितनी हिम्मत है उतना तो करो ना। पहले कहा कि फस्तकीम कमा उमिरता, हमेशा इताअत में रहो, कहीं भी कौल में फेल में नजर में सुनने में खाने में पीने में कमाने में कहीं भी नाफरमानी कभी भी ना हो। लेकिन क्योंकि जानता था कि मेरे बंदों से कोई ना कोई गलती हो जानी है, कोई ना कोई कोताही हो जानी है, तो फरमाया फत्तकुल्लाह मस्ततअतुम। इसका माना ये नहीं है, ये यूँ नहीं समझना कि जितनी हिम्मत है उतना तो करो ना, तो जो हिम्मत से खारिज है उसको छोड़ दो, ये इसका माना यूँ नहीं समझना। इसका माना यह है कि बस जितनी तुम्हारी हिम्मत है ना वो सारी हिम्मत इताअत में लगा दो, इसको ऐसे समझने हैं, क्योंकि हमने तुम पर कोई ऐसा हुक्म लागू किया ही नहीं है जो तुम्हारी
ہمت سے باہر ہو، جو تمہاری دس طرح سے باہر ہو. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، تمہاری جتنی کیپیسٹی بنتی تھی ہم نے تم پر بوجھ احکام کا لادا ہی اتنا ہے. لہذا رب کا عنایت نے ارشاد فرمایا وستقیم کما امرت، جیسے کہ آپ کو اللہ نے حکم ارشاد فرمایا ہے آپ اس کے مطابق رہیں. یا استقامت پر رہنا، یعنی ایمان ہے تو ہمیشہ ایمان پر رہنا، اطاعت ہے تو ہمیشہ اطاعت پر رہنا، بندگی ہے تو ہمیشہ بندگی پر رہنا، اس کو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام مختلف زمانوں میں مختلف طریقوں سے خراج تحسین پیش کرتے ہوتے تھے. مثلا ایک شخص نے آ کر کہا تھا حضور مجھے کوئی ایک بات بتائیں تو میں تاکہ اس بات پر لگوں اور جنت میں داخل ہو جاؤں. تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی جوامع الکلمات میں سے ایک جملہ نکال کر اس کے سامنے رکھ دیا، کہا قل لا الہ الا اللہ ثم استقم. لا الہ الا اللہ جب پڑھ لیا ہے تو اس کے تقاضوں پر پھر جم جا، ہٹنا نہیں ہے. صرف لا الہ الا اللہ پڑھنا مراد نہیں ہے. میں نے اس لیے اس کا ترجمہ آج میں نے بہت تفصیلی ترجمہ کیا ہے، یہ نہیں کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے اور اس پر جم جا، نہیں، اور اس کے تقاضوں پر جم جا. کیونکہ صرف لا الہ الا اللہ پڑھنے پر باقی سب کچھ اسے ختم نہیں کیا جا سکتا، اس کے تقاضوں پر پھر جم جا. تو آج رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یوں فرمایا، اس لیے ڈاکٹر اقبال نے ایک موقع پر کہا تھا چوب گویم مسلمانم بلرزم کے دانم مشکلات لا الہ را، جب میں کہتا ہوں کہ مسلمان ہوں ایک بات ویسے ڈر جاتا ہوں، کیونکہ مسلمان کہنا آسان ہے اور اس کے تقاضوں پر ڈٹا رہنا یہ بہت مشکل ہوتا ہے. یعنی اس کے تقاضوں کو ہمیشہ اپنے وجود کا حصہ بنانا یہ ایک مشکل ترین کام ہوتا ہے. میں نے کہا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے استقامت پر کبھی یوں خراج تحسین پیش کیا قل لا الہ الا اللہ ثم استقم، کہہ دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور پھر اس کے تقاضوں پر جم جاؤ. اور دوسرے مقام پر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یوں بھی کلام ارشاد فرمایا تھا، یعنی ہماری کمزوریوں کو دیکھتے ہوئے کل بنی آدم خطاؤن، ہر بندے سے غلطی ہو جاتی ہے، کہیں نہ کہیں کوتاہی ہو جاتی ہے. خیر الخطائین التوابون، بہترین خطا کار وہ ہوتے ہیں کہ غلطی ہو جائے تو فوراً اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں. یہ دوسرا حکم تھا جس پر میں نے اپنی گزشتہ یادداشتیں آپ کی دستک بنا کر آپ کے ذہنوں سے قریب کرنا چاہیے ہیں. فلذلک فادعوا واستقم، اور آپ پھر استقامت پر رہیں جیسے کہ آپ کو حکم ارشاد کیا گیا ہے. ولا تتبع اهواءهم، ان کی خواہشات پر نہ چلو. میں ایک دوسری جگہ سے اٹھا کر بھی آپ کے سامنے اللہ کا حکم پڑھنا چاہتا ہوں، صرف یہی بات نہیں ہے کہ ان یہودیوں اور عیسائیوں کی خواہشات پر نہ چلو، بلکہ لگے ہاتھوں یہ بات بھی ہے کہ اپنی خواہشات پر بھی نہ چلو. ہر شے کے لیے آفت ہوتی ہے، مصیبت ہوتی ہے جس کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے. ہر شے کو برباد کرنے والی کوئی شے ہوتی ہے. لکل شے ان آفتن، ہر شے کے لیے بربادی والی کوئی شے ہوتی ہے. کوئی بھی دنیا جہان کی شے اٹھا کر دیکھ لو تو لکھا ہوتا ہے کہ مثلا الیکٹرک چیزیں ہیں پانی سے دور رکھیں، ہیٹ سے دور رکھیں، آگ سے دور رکھیں، گیس ہے جس کو آگ سے دور رکھیں، پیٹرول ہے جس کو آگ سے دور رکھیں. تو ہر شے کو کھانے پینے والی چیزیں ہیں تو میرے حضور فرماتے ہوتے تھے اس کو رات کو سوتے وقت ڈھانپ کے رکھیں وغیرہ، آسمان سے بیماریاں مصیبتیں اترتی ہیں اس میں ڈل جاتی ہیں. تو ہر شے کی ایک تباہی کا سامان ہوتا ہے. تو جانتے ہیں کہ ایمان کی تباہی کا سامان کیا ہے؟ وآفت الایمانی اتباع الہوا، اپنی خواہشات کے پیچھے چلنا یہ ایمان کو برباد کر دیتا ہے. اپنی خواہشات کے پیچھے چلنا یہ بندے کے تقوی کو برباد کر دیتا ہے. تازہ ترین کہانیوں میں سے ایک کہانی میں آپ کے سامنے یوں کہہ دیتا ہوں، نوجوان بیٹھا ہوا ہے امبیسی اور فون کر رہا ہے، السلام علیکم مولانا صاحب، بات یہ ہے کہ میں فلاں ملک میں جانا چاہتا ہوں، میرا سب اوکے ہو گیا ہے لیکن ایک سائن رہ گئے ہیں، ایک لائن لکھی ہوئی ہے تو اس کو پڑھ کر میں نے سائن کرنے ہیں، بتائیں میں سائن کروں کہ نہ کروں. غالباً اس نے کہا تھا میں نے اٹلی جانا ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. تو سائن میں نے کہا وہ لائن ہے کیا جس کو دیکھ کر پریشان ہو رہے ہو؟ تو اس نے کہا تھا بس یہ لکھا ہوا ہے کہ میں قادیانی ہوں، مذہب کے اعتبار سے میں قادیانی ہوں، میں سائن کر دوں یا کہ نہ کر دوں؟ ہوں تو ویسے میں مسلمان. میں نے کہا میں تو نہیں کہتا کہ چند روپے کمانے کے لیے تو تم اپنا ایمان بیچ دے، دوزخ کما لے، چند روپیوں کی خاطر دوزخ کما لے. میں تو تجھے اس بات پہ کبھی نہیں رائے دے سکتا کہ تو قادیانی ہونے پر سائن کر کے چند روپے کما لے، اس سے بہتر ہے کہ آلو چنے بیچ کر روٹی کما لے، لیکن ایمان کا سودا تو نہ کر. یہ ایمان سودا تو قبول نہیں کرتا ہے. چند روپیوں کی خاطر ایمان بیچو گے اپنا؟ چند روپیوں کی خاطر اب خواہش ہوئی میں نے باہر جانا ہے اور اس خواہش کا عملی جامہ پہنانے کے لیے وہ لکھا ہوا تھا کہ قادیانی ہونے پر سائن کر دو. میں نے کہا یہ ایمان کی آفت یہ خواہشات پر چلنا ہے، یہ خواہشات جو ہیں بندے کے ایمان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اسی عنوان کو اٹھایا اور آپ نے یوں ارشاد کر دیا لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن کامل ہو ہی نہیں سکتا. حضور کب تک؟ حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت به، جب تک اس کی خواہشات میں محمد کے لائے ہوئے دستور کے تابع نہیں ہو جاتی ہیں. وہ ایمان اور خواہش کا نہ ہونا یہ چلتا ہے. خواہش کا ہونا اب یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایمان کا تقاضا ہے نماز پڑھنا، خواہش کا تقاضا ہے کرکٹ میچ دیکھنا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ دونوں چلیں؟ یہ خواہش، اگر خواہش پر چلو گے ایمان تباہ،
और ईमान पर चलोगे तो ख्वाहिश बर्बाद, ये दोनों आपस में जिद हैं, ये दोनों आपस में दुश्मनी वाली चीज़ें हैं। ख्वाहिशात भी चलती रहें और ईमान भी चलता रहे, ख्वाहिशात भी चलती रहें और इताअत भी चलती रहे। सहाबा के ये जुमले किस कदर ज़्यादा दावत देने वाले हैं। जनाब अली ने फरमाया था कि अगर मेरे हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने मौज़े के ऊपर मज़ा करने का हुक्म ना दिया होता तो मैं तो मियाँ नीचे ही करता, मट्टी नीचे लगी होती है, ऊपर थोड़ी लगी होती है। लेकिन दीन ख्वाहिशों का नाम थोड़ा है, दीन तो मुस्तफ़ा की इताअत करने का नाम है। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने एक मौके पर यह जुमला इरशाद फरमा दिया कि ये जो सफर है, असफर उकितातुम मिनल अज़ाब, ये सफर जो है मुशक्कतों का एक हिस्सा ही है, ये थोड़ी कोई मुशक्कतें इसमें होती हैं। जनाब आयशा ने कहा कि अगर हुजूर पाक ने इसको क़िता टुकड़ा एक छोटा हिस्सा ना कहा होता तो मैं कह देती असफरु अज़ाबुन कुल्लुहा, सफर सारे का सारा ही मुसीबत होता है। यानी सफर की मुश्किलात को सामने रखते हुए मैं यूं कह देती कि सफर सारे का सारा मुसीबत होता है। लेकिन दीन ये ख्वाहिशात की इतबा का नाम थोड़ा है, दीन तो दीन हमाउस जो मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम फरमा दें दीन वही बन जाता है। मैं तो यकीन जाना बाज़ क़ात जब किताबुल हज पढ़ते हुए, किताबुल जिहाद पढ़ते हुए इन ऐसी हदीसों से गुजरता हूँ, या किताबुस सियाम पढ़ते हुए इन ऐसी हदीसों से गुजरता हूँ तो हैरान रह जाता हूं। यकीन जानिए कि रोजा रखा हो सरकारे दो आलम ने भी, सहाबा ने भी, सफर का मौका हो, गर्मी जोर पर हो और हुजूर देखें कि गर्मी की शिद्दत से कुछ लोग चेहरों पर पानी डाल रहे हैं, कुछ सरों पर पानी डाल रहे हैं, कुछ अपने ऊपर साया सा बना रहे हैं और वक्त भी असर से करीब का हो चुका हो, इफ्तारी से करीब तरीन, और रसूल पाक अलैहिस्सलाम सबके सामने प्याले में पानी पी लें, हालत रोजे में पानी पी लें और फिर कुछ सियाबा पानी पी लें और कुछ ये सोचें कि अब थोड़ा सा टाइम रह गया है इफ्तारी में, तो इफ्तारी करके तो फिर ही पानी पियेंगे, तो हुजूर पाक उन पर यह जुमला फौर आसाऊ अबल कासिम, जब अबुल कासिम ने पानी पिया है तो पानी पीना बंदगी है और पानी पीना इताअत है। जिन्होंने पानी नहीं पिया है बजाय तो कुछ बुरी बात नहीं की है, लेकिन कमाल यह है जो हुजूर करते हैं वो करना यह दीन होता है, यह इताअत होती है। उन पर हुजूर का तबसरा मौजूद है कि फकद आबाऊ अबुल कासिम, जिन्होंने पानी नहीं पिया है इनका तकवा हुजूर के तकवे से ज्यादा है क्या, इनकी बंदगी हुजूर की बंदगी से ज्यादा है क्या। लेकिन वापस आ जाइए, मैंने आपको यह कहना चाहा ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअल लिमा जीतु बिही, कहीं ना कहीं आपको महसूस हो जाएगा कि खराबी है। हम कई बार ऐसा हो जाता है कि ख्वाहिशात के पीछे चलते चलते उस मौका पर जो अल्लाह का हुक्म बनता होता है उसे फरामोश कर देते हैं। आपको याद आएगा हर बंदे को अपनी जिंदगी खूब पता होती है। अच्छा एक बात हुई, उसके बाद रब्बे का इनात ने अगली बात इरशाद फरमाई, قل آمنت بما انزل الله من كتاب, जो भी रब्बे का आयनात नाजिल किया है मैं उस पर ईमान लाता हूँ। महबूब तरह इनको बताइए, रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने ऐलान कर दिया और ये काफ़ी अहम तरीन बात है। अल्लाह ने जो नाजिल किया सबको मानना होता है। यहूदियों का काम था, ईसाइयों का काम था, जो उतरा जो लगा के फेवरेबल है उसे मान लिया, और जो लगा कि ये तो काम खींच के रखने वाला हुक्म है, कस्से जाएंगे, टाइट पोजिशन हो जाएगी, ख्वाहिशात दब जाएंगी, उसका इनकार कर दिया। उनकी इस रवश पर कुरान हकीम ने ताकुब किया और कहा अफतुमिनून बिबअदिल किताब वतकफुरून बिबअदिन, बास किताब को मानते हो बास को नहीं मानते हो, जो तुम्हारे मतलब की बात होती है मान लेते हो। जैसे मुसलमानों, समझाने के लिए कहता हूँ, खाने के बाद मीठा खाना चाहिए सुन्नत है, ये तो सारे मान रहे हो, ये सुन्नत बहुत अच्छी लग रही है ना, ये सारे मान रहे हो, और अगर किसी और मौका पर कोई और सुन्नत कह डालूँ कि मुश्किल वक्त में पैसा खर्च करना भी सुन्नत है, यहाँ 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 पैसा खर्च करना भी सुन्नत है, सवेरे ताजुद पढ़ना भी सुन्नत है, उस वक्त सुन्नत का होना ये कहाँ जाता है, और जब कह रहे झूठ ना बोलना भी सुन्नत है, उस वक्त ये सुन्नत का दाहिया कहाँ चला जाता है, बर वक्त मस्जिद में आ जाना भी सुन्नत है, बल्कि वक्त से पहले ही आकर बैठा रहना यह भी सुन्नत है, उस वक्त सुन्नत का दाहिया कहाँ चला जाता है। महसूस हुआ ना कहीं हम भी रोले में हैं सही, जो फेवरेबल लगा जिसमें ज़रा मज़ा सा आया वो सुन्नत काबिल कबूल हो गई, और जिसमें ज़रा मज़ा सा ना आया, ख्वाहिशात नफ्स है ना बंदे को बेकरार करती हैं, तो उस वक्त उसको छोड़ दिया, आएँ बाएँ दाएँ कर लिया, वो खैर अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है ये कहकर उस वक्त आएँ बाएँ दाएँ हो गए। तो असल में यह यहूदियों की आदत है, असल में यह ईसाइयों की आदत है, उनका ताकुब यूँ किया अफतुमिनून बिबअदिल किताब वतकफुरून बिबअदिन, बास मानते हो बास छोड़ते हो, और ईमान वालों को यानी अपनों को यूं समझाया तुम ऐसा ना करना। मतलब हम कैसा करें, उदखुलु फिस्सिल्म काफा, अल्लाहु अकबर। कल मैंने बच्चों का हदीस पढ़ाई, हुजूर का मजाक, खुश तभी हुजूर का मजाक, एक सफर के मौके पर हुजूर अपने खेमे में हैं, ये जो है ना इससे मुझे वो हदीस के अल्फाज याद आ गए, तो जनाब औफ हुजूर की खिदमत में हाजिर होते हैं, कहा या रसूलल्लाह मैं अंदर दाखिल हो जाऊँ, तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने कहा हाँ अंदर दाखिल हो जाओ, कहना कि हुजूर सारे का सारा ही दाखिल हो जाओ। मेरे हुजूर ने कहा सारे का सारा ही दाखिल हो जाओ, वो असल में कोई अल्लाह रहम करे सरकारे दो आलम की ज़ाती अक़दस के साथ कोई ठट्टा मजाक नहीं करना चाह रहे थे, अंदर रश था,
एक तहकीक के मुताबिक अंदर सहाबा पहले से मौजूद थे और जनाब औफ जरा माशाल्लाह कद्दावर थे, तो उन्होंने उस हवाले से कहा हुजूर मैंने जो बात पूछनी है तो कुछ बाहर रहकर कुछ अंदर से पूछ लूँ, सारा अंदर करके ऐसा कर लूँ या सारा अंदर आ जाओ। तो हुजूर ने खुश तभी कर ली, ना ना तो सारा ही अंदर आ जा, ये जब सारा अंदर आ जाओ, ये मुझे इससे कुरान पाक का ये जुमला आपकी खिदमत में कह रहा हूँ, उदखुलू फिस्सिल्म काफा, ओ मेरे हो ईमान वालो मुस्तफ़ा करीम के गुलाम हो, ये तो यहूदी हैं, कुछ माना कुछ छोड़ा, जो मतलब का लगा मान लिया, जो दिल ना चाहा तो छोड़ दिया, ये तो वो है, तुम तो ऐसे नहीं होना, तुम ऐसे करना कैसे का उदखुलू फिस्सिल्म काफा, तुम इस्लाम में सारे के सारे ही दाखिल हो जाना, तुम्हारे सर की चोटी से लेकर पांव के तलवे तक तुम्हारे वजूद पर इस्लाम का रंग नजर आना चाहिए। जैसे किसी ने कहा था हुजूर जनाबी अम्मार तो इस्लाम छोड़ बैठे हैं, वो तो काफिर हो गए हैं, मुस्तफा करीम अलैहि सलाम ने कहा नहीं नहीं नहीं, मेरा अम्मार काफिर नहीं हो सकता है, मैं देख रहा हूं उसके सर के बालों से लेकर पांव के तलवे तक अम्मार ईमान से भरा हुआ शख्स है, वो काफिर कैसे हो सकता है। तो उदखुलू फिस्सिल्म काफा, आप सोचोगे तो कई बातें आपको याद आ जाएंगी। यहां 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 हम थोड़े से डंडी मार लेते हैं, कुछ मान लिया कुछ छोड़ दिया, कुछ मान लिया कुछ छोड़ दिया, कुछ मान लिया कुछ छोड़ दिया। वकुल आमंतु बिमा अनज़लल्लाहु मिन किताब व उमिरतु लिअअदिल बैनकुम, ये बात फिर बार बार आपको समझाया जा रहा है, बार बार मुझे समझाया जा रहा है, महबूब जरा बताओ मुझे हुक्म दिया गया मैं अदल करूं। दिमाग अपना अदालतों में ना लेकर जाओ, हर बंदा खुद अपने लिए भी अदालत है। मुझे मैं नहीं कह रहा हूं, सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम का हुक्म आपको सुनाने जा रहा हूं। क्या तुमने कभी औरों के साथ अदल को छोड़ दो थोड़ी देर के लिए, औरों के साथ अदल होता क्या है, जिसका जो हक बनता है देना ये अदल है, आधा आधा करना ये अदल नहीं, ये इंसाफ है। इंसाफ और क्या होती है, इंसाफ निसफ से बना, शायद वो आधा आधा कर दो अरौला निपटाओ, ये निसफा निसफ करना ये है इंसाफ। तो मियाँ इस्लाम तो अदल का हुक्म देता है, इंसाफ तो और चीज़ है, अदल का हुक्म है, इन अल्लाह यामुरु बिल अदली, अल्लाह अदल का हुक्म देता है, और माना क्या है, जिसका जो बनता है वो दो, जिसका जो हक बनता है वो दो। अब औरों के हवाले से किसका हम पर क्या हक है हम दें, ये तो बहुत वसी तरीन उनवान है ही है। 15वें सिपारे के अंदर मैंने आपको बयान किया था औरों का हम पर क्या हक बनता है, माँ का क्या हक है, बच्चों का क्या हक है, बहन भाइयों का क्या हक है, रिश्तेदारों का क्या हक है, पड़ोसियों का क्या हक है, मुसाफिरों का क्या हक है, ये मैंने आपको बताया। लेकिन आज मैं आपसे ये हदीस के अल्फाज कहना चाहता हूँ, सोचा है कभी कि हुजूर ने फरमाया है तेरा भी तुझ पर हक है, अल्लाहू अकबर। हम तो अपने आप के साथ भी यकीन जानो कई मौके बनते अदल नहीं करते हैं, हालांकि अपने आप के साथ भी अदल करना चाहिए, अदल का हुक्म है, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल। मैं सिर्फ हदीस के अल्फाज कहूंगा तो देखना कितने तेज तरीन असर रखने वाले अल्फाज हैं, फौरन हर बंदे को चुप जाएंगे, ओहो ये तो कोताही मुझ में हो रही है। मसलन हदीस के अल्फाज, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفس لنفس ولنفسك عليك حق, तेरे अपने आप का तुझ पर हक है, क्या हक है, انفسكم واهليكم نار, अपने छोटे से जिस्म को दोजख से बचाओ, ये तेरा तुझ पर हक है, अपने आप को दोजख से बचाओ। कुरान पाक का बयान, वाली आई नहीं का अली का हक, तुम्हारी आंखों का तुझ पर हक है, इन्हें बरवकत सुलाओ बरवकत उठाओ, जो देखने का इजाजत है वो दिखाओ, जो देखने की इजाजत नहीं है वो ना दिखाओ। वाली आई नहीं का अली का हक, तेरी आंखों का तुझ पर हक है, वाली जऊजाती का अली का हक, तेरी बीवी का तुझ पर हक है। मियाँ दो दो बजे तक ढाई ढाई बजे तक बाहर की नशिस्तों में अड्डों में बाजारों में कुर्सियां लगाकर बैठना, और ऐन जब नींद का गलबा आ जाए उस वक्त जाकर सोना, कितने हक मार दिए आप लोगों ने। खाने के टेबल पर भी इंतजार कर रही है कि मियाँ आएंगे तो इकट्ठे खाना खाएंगे, लेकिन जमाने गुजर गए तुम बर वक्त कभी घर पहुंचे ही नहीं, आंखें इंतजार कर रही हैं कि मुझे सोने का मौका दिया जाए, लेकिन जब थक कर चूर हो गई उस वक्त खुद ब खुद ही नींद आ गई, तो नींद आ गई। मेरे हुजूर ने कहा तेरे अपने आप का तुझ पर हक है, आदिला बैनकुम, अदल करो अपने आप के साथ भी और अपनों के साथ भी, जहां जहां जो जो अदल करने का हुक्म। और मैं ये नहीं है कि एक मोटी मोटी बात गोल गोल सी बात कह रहा हूं, आपको समझा चुका हूं, तसल्ली से तफसील से बता चुका हूं आप पर किसका क्या हक है। ये 40 नशिस्तें कोई कम नहीं होती हैं, डिटेल के साथ अल्लाह के फजल से ये मैंने अमानत आपके साथ पहुंचाई हुई है। आमनतु बिमा अनज़लल्लाहु मिन किताब व उमिरतु लिअअदिला बैनकुम, अगली बातें ईमान है। ईमान नंबर एक, अल्लाहु रब्बुना व रब्बुकुम, हमारा और तुम्हारा रब अल्लाह है। ईमान नंबर दो, लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, कुरान पढ़ने वालों इन ऐसी तमाम आयात मनसूख हैं, तुम जो करते हो करो, हम जो करते हैं करने दो, तुम भी इंतजार करो हम भी इंतजार करते हैं, तुम्हारा दीन तुम्हारे साथ हमारा दीन हमारे साथ, यानी कुछ न कहना चुप चुप रहना, ये जिहाद से पहले की आयात हैं। और जब जिहाद आ गया अब चुप चुप नहीं रहना, अब तुम्हारे और हमारे दरमियान तलवार है, अब ये फैसला है। ये आयतें जो है ये हिस्सा मनसूख हो चुका है। ला हुज्जता बैनना व बैनकुम, हमारी तुम्हारी कोई जाति जंग तो नहीं है, खतीब की किसी के साथ भी जाति जंग नहीं होती है, हुजूर का नौकर बनकर बैठा होता है ना, किसी के साथ जाति जंग नहीं होती है। आप इतने बंदे मेरे साथ आकर बैठते हो, कभी आपका मेरे साथ कोई लेन देन कोई नहीं, कोई पैसों का चक्कर कोई नहीं,
हमारी मुलाकातें, कुछ भी नहीं। तो बाद अवकात गुस्से किस लिए? जातों में हमारा खतीब का आपसे कोई झगड़ा होता ही नहीं है। झगड़ा यही होता है, हम कहते हैं अल्लाह का कानून, और आप थोड़ी सी इसमें नरमी इख्तियार करना चाहते हो। अब हम नरमी कहाँ से दें जब हमारे पास गुंजाइश नहीं है? हम नमाज में 5-4 रकातों की 3 कैसे कर दें? 5 नमाजों को 4.5 कैसे कर दें? हमारे पास सच को थोड़ा को सच बोलो, थोड़ा को झूठ बोलो, ये कैसे हम कह दें? तो ये जाती झगड़ा ना नबी का उम्मत के साथ होता है और ना नबियों के नौकरों का अपने सामने बैठने वालों के साथ। जाती झगड़ा होता ही नहीं है। अल्लाह यजमाउ बैनना, अल्लाह हमारे दरमियान जमा करने वाला है, हम सबको इकट्ठा करेगा और अल्लाह ही की तरफ हमें लौट जाना है। वो आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।